हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल बेबी मम्मी हेल्प। मैं मेघा आपका अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? आई थिंक सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, सर्दी के मौसम में बच्चों की नाक से आवाज आना, गले में खराश होना और छाती में गड़गड़ होना बहुत ही आम बात है। जब हमें लगता है कि बच्चे को परेशानी हो रही है तो माता पिता बहुत अधिक परेशान हो जाते हैं कि क्या करें क्या ना करें। ऐसे में कुछ चीज़ों का ध्यान रखना और बच्चों के लिए सही समय पर इलाज देना बहुत ज़रूरी होता है। देखिए, जब सर्दियाँ शुरू होती हैं या फिर सर्दियाँ जाती हैं, दोनों समय ही बच्चों का बीमार होना बहुत ही लाजमी है। जब मौसम बदलता है उसके साथ ही बच्चे की जो बॉडी होती है वो टेम्परेचर के हिसाब से अपने आप को एडजस्ट करती है, जिसमें बच्चे की इम्यूनिटी पर डिपेंड करता है। अगर बच्चे की इम्यूनिटी बहुत अच्छी है तो बच्चा बीमार कम होता है, और अगर बच्चे के इम्यून सिस्टम थोड़ा स्लो है तो बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम बहुत जल्दी जल्दी हो जाते हैं। तो जब आपको लगता है कि आपके बच्चे की नाक में से आवाज़ आ रही है या छाती में घड़-घड़ की आवाज़ आ रही है, तो आपको क्या करना चाहिए? देखिए, अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो कुछ बातों का ध्यान ज़रूर रखें कि बच्चे के सर और पैर अच्छे से ढके होने चाहिए। बच्चे को बाहर ले जाने से पहले कैप और सॉक्स ज़रूर पहनाएं। कोशिश करें कि छोटे बच्चों को तो घर में भी कैप और सॉक्स पहना कर रखें, क्योंकि बच्चों को जो ठंड चढ़ती है वो पैरों से और सर से लगती है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं कि अगर छोटे बच्चे की नाक में से आवाज़ आ रही है तो आप क्या करें। देखिए, नाक में से आवाज़ आने का मतलब ही यही होता है कि या तो बच्चे को जुकाम हो चुका है या बच्चे को जुकाम होने वाला है। अगर आप डॉक्टर को दिखाते हैं तो कभी कभी कुछ केसेस में कह देते हैं कि मांस बढ़ा हुआ है, इस वजह से बच्चे को जुकाम बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है, अगर आपके बच्चे को जल्दी जल्दी होता है। लेकिन आपको उस केस में भी बिल्कुल परेशान या फिर सर्जरी कराने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर मेरा एक जानकार हैं, उनके बेटे के साथ ऐसे ही हुआ था। उसको जुकाम और बहुत जल्दी-जल्दी होता है। फ्रीक्वेंटली आप उसको ना बहुत ज़्यादा जुकाम होता था। तो उसको डॉक्टर ने बोला कि इसका नाक का एक्स-रे कराइए। उन्होंने एक्स-रे कराया तो उसको बोला कि इसके नाक का मांस बढ़ा हुआ है, आपको इसकी सर्जरी करानी होगी। उन्होंने नहीं कराया, बच्चे को आज कोई भी इश्यू नहीं है, बच्चे का जुकाम भी काफ़ी हद तक कम होता है अब, और बच्चा एकदम ठीक है। तो किसी भी केस में आपको बहुत ही ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मेरा कहने का मतलब ये है। और नाक में से अगर बच्चे की आवाज़ आ रही है तो आप नेज़ल ड्रॉप का इस्तेमाल करें। दिन में 2 से 3 बार बच्चे की नाक में नेज़ल ज़रूर डालें। इससे क्या होगा, जो जमा हुआ म्यूकस है वो हट जाएगा और बच्चे को साँस लेने में आसानी होगी। सबसे ज़्यादा आवाज़ जब आपको सुनने को मिलती है वो है बच्चे के सोते समय, क्योंकि बच्चा कोशिश करता है कि वो नाक से साँस ले, और नाक से साँस लेता है तो फिर उसको आवाज़ आती है, क्योंकि वहाँ पर म्यूकस होता है या फिर जुकाम के कारण जो अंदर का पोर्शन होता है वो थोड़ा-सा सूजा रहता है। तो आप कोशिश करें कि नेज़ल ड्रॉप बच्चे की नाक में 2 से 3 बार ज़रूर डालें। दूसरी चीज़ है कि अगर बच्चे की छाती में घड़-घड़ की आवाज़ आ रही है, तो गरम करके सरसों के तेल में आप 1 लहसुन की कली डालकर पका लीजिए और उस तेल को बच्चे की छाती पर लगाइए। 1 पान का पत्ता लेकर उसको तवे पर गरम करके बच्चे की छाती पर लगाकर रुई लीजिए, रुई को लगाकर बच्चे को कपड़े पहना दीजिए। इससे क्या होगा कि तेल, लहसुन और पान के पत्ते की जो गर्माहट होती है, आपके बच्चे की छाती पर बनी रहेगी, और अगर अभी-अभी उसको ठंड लगी है, तो वो एकदम से ठीक हो जाएगा। अजवाइन की पोटली बनाकर भी बच्चे को सुंघा सकते हैं, बच्चे के सिरहाने रख सकते हैं, क्योंकि अजवाइन की तासीर भी गर्म होती है, और बच्चा अगर अजवाइन को सूंघता है तो उसको जुकाम में राहत मिलती है, उसके जमे हुए कफ में राहत मिलती है। बेसिकली क्या होता है कि जुकाम होता है, बच्चे के इस सारे पोर्शन में कफ जम जाता है, बच्चे की छाती पर कफ जम जाता है, निमोनिया होने का खतरा रहता है। तो उन सारे केसेस में आप अगर जल्दी ही, जिस दिन आपको लगे कि बच्चे का थोड़ा-सा ऐसा हो गया है कि ठंड लग सकती है, उसी दिन पहले से ही थोड़ा-सा बच्चे की प्रिकॉशन लेकर बच्चे को जल्दी से थोड़ा-सा घरेलू उपाय कर दीजिए, आपका बच्चा तुरंत सही हो जाएगा। क्योंकि जब जुकाम, खाँसी कोई भी चीज़ ज़्यादा बढ़ जाती है, इन्फेक्शन बॉडी में थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है, तो घरेलू उपाय से ठीक नहीं होता है। उस केस में आपको बच्चे को तुरंत डॉक्टर के दिखाना चाहिए, उस समय आपको कोई भी घरेलू नुस्खे नहीं अपनाने हैं। कर सकते हैं, लेकिन बच्चे को दवाई दिलाने के बाद दवाई ज़रूर दिलानी है। तो इसके अलावा आप क्या करें, बच्चे को भाप ज़रूर दें। स्टीम
जुकाम, खांसी, बलगम सब के लिए अगर बच्चे को हो सके दिन में 5 बार स्टीम दे दीजिए अगर आपका बच्चा स्टीम ले सकता है। स्टीम बच्चे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, बच्चे को स्टीम ज़रूर दीजिए। जितना भी जमा हुआ म्यूकस है वो निकल जाता है, बच्चे को राहत मिलती है, सूजन कम होती है अगर नाक में सूजन हो गई है जुकाम के कारण। अगर किसी भी डॉक्टर के पास जाएँगे वो आपको भाप लेना तो ज़रूर ही बताएगा। भाप लेना, प्लेन वाटर की भाप लीजिए, उसमें आपको विक्स डालने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है, कोई मेडिसिन ऐड करनी नहीं है। अगर डॉक्टर ने कर दिया है तो ऐड कीजिए, अदरवाइज़ आप प्लेन वाटर की भाप बच्चे को देते रहिए। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। इसके अलावा बच्चे को ठंड ना लगे इस बात का ध्यान रखें, साफ-सफाई का बहुत अधिक ध्यान रखें। ऐसा नहीं है कि अगर बच्चे को नहलाएँगे तो ठंड लग जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। बच्चे को अगर जुकाम हो रहा है, बह रहा है, बच्चे को सुबह को गुनगुने पानी में अच्छे से नहलाइए, साफ-सफाई से बच्चे के हाइजीन रहेगा और हाइजीन रहने से बच्चे को जितनी भी ये सारी परेशानियाँ उतनी कम होंगी। लेकिन बंद कमरे में नहलाइए, बच्चे को हवा ना लगे इस बात का बहुत अधिक ध्यान रखिए। साथ ही साथ आप क्या कर सकते हैं, बच्चे को गरम, अगर बच्चा बड़ा है तो बच्चे को गरम चीज़ें खाने को दे सकते हैं, जैसे कि बादाम खाने को बच्चे को दीजिए, गरम-गरम सूप बच्चे को पिलाइए। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, अदरक और तुलसी का को निचोड़ के उसका जो जूस है वो बच्चे को पिला सकते हैं। गरम अदरक की चाय आप बच्चे को दे सकते हैं, शहद का पानी बच्चे को दे सकते हैं। ये सारे घरेलू उपाय बहुत कारगर हैं, लेकिन जैसा कि मैंने बताया, अगर बच्चे को अभी कम है तभी घरेलू उपाय कीजिए, अगर बच्चे को समस्या बढ़ गई है तो घरेलू उपाय आपको नहीं अपनाना है। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग बेबी मम्मी हेल्प। थैंक यू। नमस्कार।